इंजीनियर साहब कितने दिन में फाइनल करके दे रहे हैं प्रोजेक्ट? इंशाल्लाह 2 से 3 मंथ। ये संगे बुनियाद आप देख सकते हैं, हमने आज इसकी रख दी है। ये लाइनिंग वगैरह इसकी अभी शुरू कर रहे हैं। फिर जैसे जैसे इंशाल्लाह होगा तो हम आपके साथ स्टेप बाय स्टेप शेयर करें। अस्सलाम वालेकुम। आज 12 दिसंबर 2024 को हम अपने न्यू सेटअप मेहदी डेयरी फार्म लिया लालाजार की संगे बुनियाद रख रहे हैं। माशाल्लाह ये शेड की कंस्ट्रक्शन टीम हमारे पास आ चुकी है और ये पीछे इंजीनियर साहब भी मौजूद हैं और सिविल इंजीनियर, स्ट्रक्चर इंजीनियर और कुछ लेबर आज मौजूद है, कुछ मज़ीद इंशाल्लाह कल आ जाएगी। तो इसकी हमने ये लाइनिंग कर दी है, बाउंड्री वगैरह, तो अभी दुआएं खैर करने लगे हैं और ये सारी टीम मेरे साथ मौजूद है। तो इन्होंने मेहनत करनी है, इंशाल्लाह वादा है इनका कि विद इन 2 मंथ्स हम आपको सेटअप कंप्लीट देंगे। अशरफ भाई 1 मिनट देंगे? अशरफ भाई से आपकी मुलाकात कराता हूँ। AM इंजीनियरिंग लाहौर से जनाब ये अशरफ भाई हमारे साथ मौजूद हैं और ये सिविल इंजीनियर साहब से भी आपकी मुलाकात करवाता हूँ जी। ये सजाद भाई जनाब, ये इनके साथ काम करते हैं सिविल वर्क का। जिस भाई ने शेड का काम करवाना हो 2 महीने तो इनकी मेरे पास बुकिंग है, उसके बाद इनका काम आप चेक करके मेहदी डेयरी फार्म ले आ सकते हैं लालाजार। तो चौकाज़म मेन रोड पे ये सेटअप बन रहा है, आप काम चेक करके इस लेबर को आप काम दे सकते हैं। माशाल्लाह बहुत इनका अच्छा वर्क है। अरसल भाई भी मौजूद है हमारे साथ जी। अरसल भाई हेलो बोल दें। हेलो। ये जनाब इसे जानते होंगे आप, ये हमारी वीडियो में आता है तकरीबन। ये जनाब फौजी साहब हमारे तो मिठाई लेके खड़े हैं, दुआएं खैर करने लगे हैं और जनाब इंशाल्लाह ताला फिर इसकी जैसे जैसे सेटअप होगा साथ साथ व्लॉगिंग होगी और स्टेप बाय स्टेप हम तमाम दोस्तों को इससे आगाह रखेंगे। इंजीनियर साहब कितने दिन में फाइनल करके दे रहे हैं प्रोजेक्ट? इंशाल्लाह 2 से 3 मंथ में। 2 से 3 मंथ में। चलें, अल्लाह पाक बरकत डाले आपके काम में। काम कैसे करके देंगे? इंशाल्लाह 100% क्वालिटी के साथ। कोई दोस्त भाई यहाँ आना चाहे, आपका काम देखना चाहे? हरदम चलें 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 के लिए। अच्छा, आप अपना नंबर भी शेयर कर दें साथ। 0321 28 669 03 इंजीनियरिंग मोहम्मद अशरफ। एक बार नंबर दोबारा रिपीट करें। 0321 जी जी 80 28 669। भाई का नंबर AM इंजीनियरिंग के नाम से जनाब आप सेव कर लें। कोई भी भाई से खिदमात लेना चाहें आप ले सकते हैं। सजाद भाई से भी आपकी बात करवाता हूँ। सजाद भाई सिविल वर्क के एक्सपर्ट हैं। जी जी बिल्कुल। सजाद भाई कोई भाई आपसे रब्ता करे तो आप काम कर देंगे उसका? इंशाल्लाह सर कर देंगे। आपका नंबर? 0333 जी जी 46 15 46 15 796 46 15 796। जज़ाकल्लाह भाईजान। ये संगे बुनियाद आप देख सकते हैं, हमने आज इसकी रख दी है। ये लाइनिंग वगैरह इसकी अभी शुरू कर रहे हैं। फिर जैसे जैसे इंशाल्लाह होगा तो हम आपके साथ स्टेप बाय स्टेप शेयर करें।